क्या आप कार ओनर हैं और क्या आपकी गाड़ी मिसिंग कर रही है और आप अपनी गाड़ी को खुद डायग्नोस करना चाहते हैं? तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आज की वीडियो को पूरा देखने के बाद 90% केसेस में आप खुद की गाड़ी की मिसिंग की रूट काज को फाइंड आउट कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का टॉपिक कार इंजन मिसिंग की 10 बड़ी वजूहात हैं। इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप जानेंगे कि गाड़ी के इंजन किन किन वजूहात के बिना पर मिसिंग करता है और इसे खुद कैसे डायग्नोस किया जा सकता है। इसके अलावा इंजन मिसिंग की वजह से बनने वाले डाटा ट्रबल कोड्स को कैसे फिक्स किया जाता है, ये सब डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपको ये बताता चलूं कि ये वीडियो प्रोफेशनल्स यानी ऑटो इलेक्ट्रिशियन या ऑटो मैकेनिक्स के लिए नहीं बल्कि कार ओनर्स के लिए बनाई जा रही है जो अपनी गाड़ी को खुद डायग्नोस करना चाहते हैं। पहले हम मुख्तसरन ये जान लेते हैं कि इंजन काम करता कैसे है ताकि हमें इंजन मिसिंग के काजेस को समझने में आसानी हो सके। एयर और फ्यूल के मिक्सचर को इंजन के कंबक्शन चैम्बर में भेजा जाता है और इस एयर और फ्यूल के मिक्सचर को पिस्टन कंप्रेस करता है। नेक्स्ट इस कंप्रेस किए हुए मिक्सचर को स्पार्क प्लग स्पार निकाल कर इसे इग्नाइट यानी भड़का या जला देता है, जिसे आगे फर्दर इंजन रन करता है। अब यहाँ अगर ये मिक्सचर बर्न नहीं होगा या पूरी तरह नहीं जलेगा तो इंजन में मिसिंग का प्रॉब्लम आएगा। तो बेसिकली इंजन में इस एयर फ्यूल मिक्सचर का प्रॉपरली बर्न ना होने को हम इंजन मिसिंग का नाम देते हैं। तो आइए अब इसकी वजूहात जान लेते हैं। इंजन में एयर फ्यूल मिक्सचर को जलाने के लिए करंट की जरूरत होती है और इंजन में मिसिंग की 80% रीजंस करंट में खराबी है। नंबर 1, स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग का काम इंजन में एयर और फ्यूल के मिक्सचर को बर्न करना होता है। स्पार्क प्लग खराब होने की दो कंडीशन होती हैं। पहली, जब स्पार्क प्लग की लाइफ पूरी हो जाए और उसकी ये जो टिप है यानी इलेक्ट्रोड खत्म हो जाए। दूसरी कंडीशन में स्पार्क प्लग के ऊपर प्लास्टिक बॉडी में क्रैक्स हैं जो कि स्पार्क प्लग के गिरने या पुराने होने पर हीट की वजह से आ जाते हैं। इन गैस में से करंट की लीकेज होती है और प्रॉपर स्पार्क नहीं निकल पाता। नंबर 2, इग्निशन कॉइल्स या इग्निशन वायर्स। सेम ऐसे ही इग्निशन कॉइल्स का काम स्पार्क प्लग तक करंट को पहुंचाना होता है। अगर इनकी लाइफ पूरी हो जाए या इन पर क्रैक आने की वजह से करंट की लीकेज होगी। आगे चलकर आपको मैनुअली 1 बाय 1 इंजन में मिसिंग चेक करने का प्रोसीजर बताया जाएगा। नंबर 3, इंजन ऑयल ऑन स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग की टिप पर इंजन ऑयल का जमा होना मिसिंग की एक बड़ी वजह है। इस कंडीशन में स्पार्क प्लग से प्रॉपर स्पार्क नहीं निकल पाता। स्पार्क प्लग पर ऑयल वॉल सील के लीक होने और पिस्टन रिंग्स के खत्म हो जाने से इंजन के ऑयल चैम्बर से ऑयल ऊपर की तरफ आता है। नंबर 4, फ्यूल इंजेक्टर्स। फ्यूल इंजेक्टर चौक होने और फ्यूल इंजेक्टर में सप्लाई ना आने की वजह से फ्यूल डिलीवरी मुतासिर होगी, जिसकी वजह से इंजन में मिसिंग आएगी। अब यहाँ ये डिस्कस कर लेते हैं कि इग्निशन कॉइल्स, स्पार्क प्लग या फ्यूल इंजेक्टर या फिर किसी भी वजह से अगर इंजन में मिसिंग आती है तो ये जरूरी नहीं है कि फॉर एग्जांपल अगर 4 सिलेंडर इंजन है तो चारों सिलेंडर में ही मिसिंग का मसला आए। इनमें से 2 या 1 में भी मसला आ सकता है। तो ये फाइंड आउट करने के लिए कि किस सिलेंडर में मिसिंग का इशू है, तो इसके लिए आप 1 बाय 1 इग्निशन कॉइल का ग्रिप या फिर फ्यूल इंजेक्टर के ग्रिप उतारेंगे। अब यहाँ ऑलरेडी इंजन मिसिंग कर रहा है, तो अगर आपके ग्रिप उतारने से इंजन मजीद मिसिंग करने लगेगा तो मतलब वो सिलेंडर ठीक काम कर रहा है। सेम ऐसे ही ग्रिप उतारने पर मिसिंग वैसी की वैसी रहे तो इसका मतलब है कि उस सिलेंडर में मिसिंग का प्रॉब्लम है, लिहाजा उसी सिलेंडर पर काम करना होगा। ये ट्रबल शूट आप अपनी कार पर खुद अपने घर में इजीली कर सकते हैं। आगे बात करते हैं तो नंबर 5 पर है फ्यूल पंप प्लस फ्यूल फिल्टर। फ्यूल पंप वीक होने से या फ्यूल फिल्टर चौक होने से फ्यूल प्रेशर कम होगा, तब भी इंजन में मिसिंग का मसला आता है। लेकिन इस केस में ज्यादातर इंजन उस तरह से मिसिंग नहीं करेंगे जैसे करंट की प्रॉब्लम आने पर करते हैं। नंबर 6, कंप्रेशन लीक। इंजन में एयर और फ्यूल के मिक्सचर को जलाने से पहले इसे कंप्रेस किया जाता है। तो अगर इंजन में इनटेक या आउटलेट वाल्व्स टूटने पर या फिर हेड गैस्केट डैमेज होने पर ये कंप्रेशन लीक होगा, तब भी इंजन में मिसिंग का मसला आएगा। नंबर 7, रॉन्ग इंजन वाल्व टाइमिंग। इंजन के अंदर क्रैंक शाफ्ट और केम शाफ्ट यानी हेड वाल्व्स को पिस्टन की मूवमेंट के साथ एक खास टाइमिंग पर एडजस्ट किया जाता है, टाइमिंग चेन या टाइमिंग बेल्ट की मदद से। अगर यह टाइमिंग थोड़ी सी भी रॉन्ग होगी तब इंजन में मिसिंग आएगी और इस केस में हर सिलेंडर में मिसिंग आएगी। नंबर 8, केम और क्रैंक शाफ्ट पोजीशन सेंसर। केम और क्रैंक शाफ्ट सेंसर का काम पिस्टन और हेड वाल्व्स की पोजीशन ईसीएम को बताना होता है, जिसके मुताबिक ईसीएम इग्निशन और फ्यूल इंजेक्शन को कंट्रोल करता है। इन सेंसर में खराबी आने से इग्निशन और फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम में खराबी आ जाती है और इंजन मिसफायर और मिसिंग करता है। नंबर 9, ट्रांसमिशन और टॉर्क कन्वर्टर। बहुत ही रेयर केसेस में इंजन में मिसिंग नहीं होती, लेकिन दौरान ड्राइव इंजन में मिसिंग फील होती है, जो कि इंजन में नहीं बल्कि टॉर्क कन्वर्टर या ट्रांसमिशन में होती है। और लास्ट में नंबर 10 पर है इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम। गाड़ी में कंप्लीट वायरिंग, इग्निशन कॉइल, इंजेक्टर्स, केम सेंसर, क्रैंक सेंसर, ईसीयू, इन सब के ग्रिप्स, फ्यूजेस
और रिले, इन सब के लूज होने से ये एक बड़ी वजह है इंजन में मिसिंग की। इन सब वजूहात के अलावा EGR वाल्व, वैक्यूम लीक, एयर फ्यूल रेशो का सही ना होना, ये सब काजेस भी शामिल हैं। डाटा ट्रबल कोड्स की बात करें तो इंजन मिसिंग की वजह से बनने वाले इन तमाम कोड्स के काजेस आपको पहले बता चुका हूं। तो ये थी कार इंजन मिसिंग की टॉप 10 काजेस। उम्मीद है कि आपको इस वीडियो में कुछ नया जानने को मिला होगा। अगर आपको इस वीडियो में कुछ नया सीखने को मिला है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। इसी तरह गाड़ी से मुताल्लिक किसी और टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर सजेस्ट कीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।